हेलो एवरीवन, आज मैं आपके सामने एक और रेमेडी शेयर करूंगी। अभी विंटर सीजन चल रहा है, जिसकी वजह से खांसी सर्दी लगना बहुत आम बात है। बच्चों को इससे बचाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि बच्चे अपनी मस्ती में इतने मगन हो जाते हैं कि हमारी तरफ ध्यान नहीं दे पाते, अपनी हेल्थ की तरफ ध्यान नहीं दे पाते। तो हमें ही देखना है कि बच्चों की तरफ हम ध्यान दे पाए। ये आपके सामने मैं 2 इंग्रेडिएंट्स रखे हैं। एक है कोकोनट ऑयल और दूसरा है नीलगिरी का तेल, जिसको हम यूकेलिप्टस ऑयल भी बोलते हैं। कोकोनट ऑयल हम कोई भी ले सकते हैं। मैंने ये पतंजलि का लिया है। और यूकेलिप्टस ऑयल किसी भी मेडिकल स्टोर में जाएंगे तो उसको नीलगिरी का तेल भी बोलते हैं। तो 70 से 80 रुपए में मिल जाता है, छोटी डिब्बी। तो हम ले लेंगे। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है अपने घर के लिए। ये जरूर लेके रखें अपने घर पे। आइए बताते हैं कि कैसे इसको इस्तेमाल करेंगे। 1 चम्मच नीलगिरी का तेल और 4 चम्मच कोकोनट ऑयल, ये रेशो रहेगा। ध्यान से सुनिएगा, 1:4। 1 अगर नीलगिरी का तेल लगाते हैं और 4 कोकोनट ऑयल रहेंगे। उन दोनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे पूरा कटोरी में, और हाथ से बच्चे की छाती पर, नाक पर, माथे पर और पैरों के तलवों पर घिस देंगे, और पीठ पर भी अच्छे से मालिश करेंगे और बच्चों को जुराब डाल के सुला देंगे। ये ध्यान से करने वाली बात है कि रात में ही करेंगे, सुबह इसको नहीं करेंगे। और तंदुरुस्त रहें, खुश रहें, स्टे हेल्दी, स्टे फिट। इसी बात के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। जरूर अपने घर में इस्तेमाल करें और मुझे बताएं कि क्या रिजल्ट मिला। और अगर पसंद आए शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरा यूट्यूब चैनल। थैंक यू, बाय बाय।